गली के कोने में वही छोटा पिल्ला रोज बैठा रहता था। फटी हुई स्वेटर, सूखी आंखें और भूख से कांपता शरीर। न उसके पास घर था, न कोई अपना। ठंडी सुबह में वह नल से टपकते पानी को जीभ से चाटकर प्यास बुझाता। लोग आते जाते रहे, किसी ने देखा, किसी ने अनदेखा किया। एक दिन एक बच्ची रुकी। उसने अपने हाथ से रोटी का टुकड़ा